हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल अतुल सेठ में। तो दोस्तों, आज मैं आपको बताऊंगा कि अगर आप भी एक कॉमेडी यूट्यूबर हैं, आप भी यूट्यूब पर कॉमेडी वीडियो अपलोड करते हैं, तो आपको फ़नी साउंड इफ़ेक्ट की ज़रूरत पड़ती होगी। तो आप सोच रहे होंगे कि हम कहां से फ़नी साउंड इफ़ेक्ट डाउनलोड करें ताकि हमारे यूट्यूब के वीडियो पर कॉपीराइट क्लेम ना आए। तो दोस्तों, आज मैं आपको इस वीडियो में बताऊँगा कि आप कैसे फ़नी साउंड इफ़ेक्ट डाउनलोड कर सकते हैं ताकि आपकी किसी भी वीडियो पर कोई भी कॉपीराइट क्लेम वीडियो नहीं आएगा। तो दोस्तों, चलते हैं, वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों, सबसे पहले आपके मोबाइल के होम स्क्रीन पर आ जाना है और दोस्तों, आपको अपने मोबाइल के प्ले स्टोर को ओपन करना है। ओपन करने के बाद दोस्तों, आपको गूगल प्ले स्टोर पर सर्च करना है नाइजेरियन कॉमेडी साउंड इफ़ेक्ट ऐप। और दोस्तों देखिए, यहाँ पर आ गया है नाइजेरियन कॉमेडी साउंड इफ़ेक्ट ऐप। तो हम उस पर क्लिक करेंगे और आपको यहाँ पर कॉमेडी मतलब साउंड इफ़ेक्ट के ढेर सारे ऐप मिल जाएंगे फ़नी, लेकिन आपको जो सेकंड वाला है उसको डाउनलोड करना है, नाइजेरियन कॉमेडी साउंड इफ़ेक्ट। इस पर आपको सारे साउंड इफ़ेक्ट फ्री में मिलेंगे और इसको डाउनलोड करके आपको ओपन कर लेना है। और दोस्तों, आपको स्क्रॉल करके नीचे आना है, आप देखेंगे ढेर सारे आपको साउंड इफ़ेक्ट, फ़नी साउंड इफ़ेक्ट मिलते रहेंगे। और हम चलते हैं, किसी को भी प्ले कर लेते हैं। हेलो दोस्तों, अगर वीडियो अच्छा लगा तो आप प्लीज़ हमारे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।